Good morning, friends. Welcome again. Today also we will solve some problems. Already I have given one sheet. In that sheet, some problems are given. This same sheet I have given as a PDF. Those problems you have to go through, like yesterday only. What you have to do? First you have to see the problem. Then wait. After that, pause this video and then try to see the solution. But before starting with the problem solving, when I went through the problems on the electrostatic, I found that there are many problems which are related with E is equal to minus dV by dr. Some are related with integration. So integration from A to B, any formula is there. So differentiation and integration, I think again we must recall. So first some time I will devote to recall the formulation of the derivative and integration. So those who don't have the formulae and all, they may go through this. If you are knowing that, you may directly forward the video, no problem. But I suggest you to go through that. I will not take much time. One by one I will explain and then we will start with the problems. Okay, shall we start? See, now here we are provided with sometimes any quantity which is changing with respect to any quantity. So the derivative of some basic that I have given you, okay, so y is equal to fx. So dy by dx, we can write f dash x, that is d by dx of fx. Fx is a function. When sir will start with maths, functions and relations and all, you will have the idea. I think you would have started also. So for this, many students are still having problem how to solve this and all. So basic formulae, I will tell you. First basic formula is x to the power n. X ka koi bhi power hai. So y is equal to x to the power n. So y is equal to x to the power n. So kya karna hai? Phir se bata deta hu aapko. So I will call it as y dash. No need to write always dy by dx. So y dash will be nx raised to n minus 1. This is the main important formula. Okay. Second is y is equal to root of x. ये भी same है, इसे ही करने का है, y dash 1 upon 2 root x, directly लेने के लिए आपको, okay, इससे आपको सब, x square plus 2x plus 3, x cube, x raised to 5 minus 2x, whatever, any degree of x, if the variable is in x, y is equal to x to the power any n, you can do that, addition, subtraction also, simultaneously we can do. Y is equal to root x 1 upon 2 root x. Okay. Or many different hai. Okay. Usme main directly jana nahi chahta hu. Aap wo dekh sakte ho. My motto is whenever we are having some different things. Okay. For example, y is equal to e raised to x. Y dash kitna aata hai bada? Utna hi aata hai. Lekin ये चीजें आपको देते नहीं हो आपको देते टाइम समटाइम्स दे मे बी गिविंग यू से y इज इक्वल टू a e raised to minus 2x. तो ये प्रॉब्लम है आपका. तो ये प्रॉब्लम लेके मैं आपको सॉल्व करके दिखा दूँ क्या करने का है. हर एक प्रॉब्लम को आपको अप्लाई करो. आई विल नॉट टेक मच मोर लेक्चर्स, मच मोर प्रॉब्लम्स. आई विल वाइंड इट अप. ओके, एंड विल स्टार्ट विद द प्रॉब्लम सॉल्विंग. बट ये इंपॉर्टेंट है, ऐसा कुछ आ जाए तो कैसे करते हैं. तो डी वाई बाई डी एक्स यहाँ पे क्या करने का है, ये जो कॉन्स्टेंट है आपका, इसको सेपरेट रखो. अंदर में कौन है आपका, ई रेस टू माइनस टू एक्स. आपके पास फॉर्मूला कौन सा, ई रेस टू एक्स. ई रेस टू एक्स का क्या आता है, ई रेस टू एक्स. सो अंदर जो है उसका डायरेक्टली पहले लिख दो. मैं भी कौन सा भी फॉर्मूला नहीं बताने वाला, डायरेक्टली बताता हूँ क्या करने का. अंदर जो है उसका डेरिवेटिव लिख दो, उसका कॉपी डाउन करो, क्योंकि ई रेस टू एक्स है. अगर
if it is root x, then 1 upon 2 root x, na? So either root of something is there, then 1 upon 2 root something. वैसा करने का मतलब जो उसका डेरिवेटिव है उसके फॉर्मेट में उसको लिख दो. बाद में x की जगह उधर क्या है, माइनस टू एक्स. अगर x होता तो मैं इसको x के डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई करता हूँ, x का डेरिवेटिव वन आता है, इसीलिए दैट इज वाई इरेज टू एक्स इंटू वन. तो वन वो लिखते नहीं है, वो दिखता नहीं है इधर, लेकिन x नहीं है, माइनस टू एक्स है. तो ऑफकोर्स माइनस टू एक्स का डेरिवेटिव माइनस टू इंटू वन, सो दैट विल बी माइनस टू. तो अभी इसका आंसर कितना हो जाएगा, माइनस टू ए इरेज टू माइनस टू एक्स बन गया आपका, समझ गए. तो ये आप कभी भी देख सकते हो, अभी वीडियो बने इसीलिए मैंने वीडियो बनाया, बार बार स्टूडेंट को दिखाने से अच्छा है एक वीडियो में ये दिखाते, समझ गए बेटा. ओके, जनरल में दूसरा ही दिखाता हूँ आपको. सेकंड, वाई इज इक्वल टू ए एक्स क्यूब प्लस बी एक्स स्क्वेयर प्लस सी, कौन सा नहीं. अभी इसमें एडिशन का भी हो जाता है, डायरेक्टली एडिशन भी कर सकते हैं. अभी क्या होता है, इधर ये ए है, बी है, सी है, ये कॉन्स्टेंट है, तो बाकी कुछ नहीं. वाई डैश निकालने के ए को बाहर निकालो, एक्स क्यूब का डेरिवेटिव टू एक्स स्क्वेयर, बी को बाहर निकालो, एक्स स्क्वेयर का डेरिवेटिव सॉरी एक्स क्यूब का नॉट टू एक्स स्क्वेयर थ्री एक्स स्क्वेयर, एक्स स्क्वेयर का टू एक्स प्लस सी का डेरिवेटिव जीरो. इधर कुछ एक्स का टर्म नहीं, तो वाई डैश कितना बन जाएगा, थ्री ए एक्स स्क्वेयर प्लस टू पी एक्स, ये बन गया वाई का डेरिवेटिव. तो डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन माई आंसर विल चेंज, माई मेथड विल बी सेम. ये एक मेथड है, ये एक मेथड, इस मेथड से और आपको करके दिखाता हूँ. दूसरा लिया अगर मैंने, कौन सा भी लेते हैं, कौन सा भी प्रॉब्लम लेते हैं, अब इसी मेथड से लेता हूँ मैं. वाई इज इक्वल टू इरेज टू साइन एक्स. तो मेरा मेन फंक्शन कौन सा है, इरेज टू एक्स है, बराबर. इसको तो मल्टीप्लाई कोई नहीं है, तो वाई डैश लिखते समय मैं क्या करूंगा, पहले इसको ठीक से लिख के लो, इरेज टू साइन एक्स इन टू, अभी साइन एक्स का डेरिवेटिव से उसको मल्टीप्लाई करो, साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स, सो ये बन गया कॉस एक्स इरेज टू साइन एक्स. ऐसे करते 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 हम जाते हैं, उसमें चार चार रूल होते हैं, एडिशन होता है, सब्ट्रैक्शन होते हैं, मल्टीप्लीकेशन एंड क्वोशन डिविजन होता है. उसके बाद और एक रूल होता है जो आपको आता है बीच बीच में, उसको हम बोलते हैं चेन, चेन रूल. वो चेन रूल का यूज इधर किया है, तो थोड़ा इस ये सब है इसका थोड़ा सा आप ख्याल रखो. अभी बस इतना दिया है, ये बहुत हो गया आपको. अभी हम इंटीग्रेशन को जाते हैं, इसमें कोई आपको दिक्कत है तो मेरे को व्हाट्सएप करो, आई विल सॉल्व फॉर यू. बिकॉज एक्चुअली सम स्टूडेंट्स एक्चुअली दे आर नॉट नोइंग समटाइम्स और दे आर गेटिंग रॉन्ग आंसर, तो क्या होता है वो थोड़ा सा घबरा जाते हैं. घबरा मतलब थोड़ा सा हम शर्मा जाते हैं ना, सर ने यह कब सिखाया है, जून में सिखाया है, तो फिर से कैसे पूछने का, तो चुप चुप के कभी कभी पूछते हैं वो, व्हाट्सएप पे मैसेज वगैरह आते हैं वो लोगों के. तो मैं बेहतर समझा कि किसी को अगर इसमें हालांकि दिक्कत है तो उसमें से हो जाएगा इसमें, इसलिए मैंने आपको थोड़ा सा उसका बैकग्राउंड दिया. ओके, अभी हम चलता है इंटीग्रेशन के लिए. थोड़ा फॉर द इंटीग्रेशन व्हाट वी कैन डू, इंटीग्रेशन का एक ही फॉर्मूला ध्यान में रखो, x टू द पावर n dx. ओके, और इसको a और b लिख दो. a को क्या बोलते हैं हम, लोअर लिमिट, और b को क्या बोलते हैं, अपर लिमिट. a होगा आपका लोअर लिमिट, b होगा आपका अपर लिमिट. ओके, तो इसका फॉर्मूला कैसे आता है, एक्चुअली क्या होता है, y is equal to fx, so dy by dx will be d by dx of fx. Okay. उसको ही हम बोल सकते हैं f dash x, मतलब derivative of y is f dash x. तो अगर आपने रिवर्स में कर दिया, derivative of x dash f dash x dx. Okay. तो फिर से आपको क्या मिलेगा, fx मिलेगा. फॉर एग्जाम्पल इसका लेते हैं, साइन एक्स का, साइन एक्स का क्या आता है, कॉस एक्स.
साइन एक्स को क्या आता है कॉस एक्स, तो इंटीग्रेशन मैंने कॉस एक्स डी एक्स लिया तो क्या आता है, कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स आता है ना, कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स का कॉस एक्स आता है, तो कॉस एक्स का इधर माइनस नहीं आएगा उधर आता है, तो कॉस एक्स का डायरेक्टली आएगा साइन एक्स, ओके, और प्लस उसको सी बोलते हैं, ओके, कॉन्स्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन। अभी कॉस एक्स का डेरिवेटिव आता है माइनस साइन एक्स, कॉस एक्स का डेरिवेटिव आता है माइनस साइन एक्स। अभी इफ आई विल टेक डेरिवेटिव ऑफ साइन एक्स डी एक्स, तो मेरे पास साइन एक्स किसका डेरिवेटिव आता है वो निकालने का तरीका नहीं है, तो मैं क्या करूंगा उसको, आई विल मल्टीप्लाई विथ निगेटिव निगेटिव टू टाइम्स, मतलब बाहर निगेटिव ले लूंगा और अंदर उसका माइनस साइन एक्स। अभी माइनस का कॉस एक्स का डेरिवेटिव माइनस साइन एक्स, तो इधर मैं लिख सकता हूँ डायरेक्टली कॉस एक्स, और ये है इसीलिए ये इधर माइनस लिखूंगा, सो माइनस ऑफ कॉस एक्स, सो इन दिस वे वी कैन डू। तो पहले इसका हम फॉर्मूला लिख देते हैं, एक्स टू द पावर एन प्लस वन अपॉन एन प्लस वन। तो फॉर एग्जाम्पल आपको, और अभी क्या करना होता है हमको, वी आर सपोज टू कैलकुलेट सम स्मॉल स्मॉल इंटीग्रेशन, दैट आई विल टेल यू। तो ई इज इक्वल टू माइनस डी वी बाई डी आर, और वर्क डन के लिए हम कभी कभी वो ई डॉट डी आर वगैरह करते हैं, सो फॉर दैट सेक अपन को ये करना पड़ता है। अल्टरनेट करंट में आपको बहुत इंटीग्रेशन का रोल बहुत है, और इन ऑल इन 12th क्लास फिजिक्स द रोल ऑफ इंटीग्रेशन इज वेरी वेरी बिग, ओके, सो यू मस्ट बी नो। एंड इंटीग्रेशन मीन्स नॉट ऑफ हायर लेवल, वेरी लो लेवल, वेरी बेसिक इंटीग्रेशन टाइप इज देयर, ओके। तो हम एक इंटीग्रेशन सॉल्व करके देखते हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम 1 to 2 एक्स स्क्वायर प्लस, ओके, 8x+2 dx, क्या करने का इसको, तो सिंपल है, इसको पहले स्प्लिट करो 1 to 2, सॉरी एक्स स्क्वायर डी एक्स प्लस 8 × 8 को बाहर निकालो, एक्स डी एक्स प्लस 2 × dx, 1 to 2, 1 to 2। अब इसको सॉल्व करके एक्स स्क्वायर मतलब x³/3, इधर 8 × x है तो इसका पावर कितना है, 1 है, x² / 2 प्लस 2 है, dx मतलब इधर कुछ नहीं है 1 है, 1 मतलब कितना, x⁻⁰, मतलब x⁻⁰ प्लस 1 1 अपॉन 1 मतलब x आता है, इसीलिए अब इसको लिमिट डालते हैं, लोअर लिमिट 1 अपर लिमिट 2, 1 2 1 2। नाउ क्या करने का, अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट, यूएल माइनस एलएल, यूएल माइनस एलएल किया तो आपको क्या आता है, अपर लिमिट डालो 2 2 का क्यूब, 2 2 4, 4 2 8, 8/3 माइनस ये 1 का क्यूब, 1/3 हो गया, प्लस 8 × 2 का स्क्वायर, 4/2 माइनस 1 का स्क्वायर, 1/2 ये हो गया, 2 × इसका स्क्वायर कितना, 2 का 2 रेस टू 1 मतलब 2 − 1 आएगा ये। तो अभी मैंने किया अगर, तो 8 − 1 7/3 प्लस 8 × ये कितना 4 ना, 4 − 1 3/2 प्लस 2 − 1 1 2, सो इसको किया तो इसका आंसर मिल गया, इतना सिंपल है। तो थोड़ा सा मेकर मैंने बताया है इसके मतलब रिगार्डिंग टू दिस, यू इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम पर्सनली आस्क मी, गिव मी द प्रॉब्लम, सर ये मुझे सॉल्व करके दे दो, तो उसका प्रॉब्लम नहीं आ जाएगा आपको अगले फिजिक्स के टॉपिक में, दैट वॉज माई मोटो, ओके। नाउ विल डायरेक्टली कम टू द प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशन, ओके, डन। Now we'll go for the problem solving actual. Now you see your PDF. In that first problem is written over there. See that problem and we'll try to solve that. Up till now, let me see what is the time. ठीक है बेटा, पहला प्रॉब्लम क्या है? थोड़ा सा बड़ा लिखता हूं मतलब आपको देखने के लिए, पार्टिकल ए हैज चार्ज प्लस क्यू एंड बी हैज चार्ज प्लस 4 क्यू विद ईच ऑफ देम हैविंग सेम मास एम, व्हेन अलाउड टू फॉल फ्रॉम रेस्ट
through the same electric potential difference, the ratio of their speeds Va upon Vb will become. Okay. They are having same mass, okay, allowed to fall through the rest, through the same electric potential, ratio of their speeds. Suppose ये A है और ये B है, mass तो same दिया है, तो M, M, मतलब MA is equal to MB is equal to VA is equal to VB is equal to V, ये भी कांस्टेंट है और फॉल करने के लिए उनको अलाउ किया है. तो अपन को पूछा है उनका वेलोसिटी. ओके, सो वेलोसिटी VA अपॉन VB, रेशियो रेशियो ऑफ वेलोसिटी अपॉन Vb. तो वेलोसिटी कैसे आता है? वेलोसिटी को आप काइनेटिक एनर्जी में थोड़ा सा उधर देखो, क्योंकि ये अगर दिया है, पोटेंशियल दिया है, तो पहला मेरा फॉर्मूला क्या है? W is equal to Q into V. V मतलब ये पोटेंशियल, हाँ ध्यान में रखो, ये तो इसको वेलोसिटी का ये मतलब जंबल कर सकते हैं. W का क्या मीनिंग होता है? वर्क डन. वर्क डन का क्या मीनिंग होता है? एनर्जी. एनर्जी हम कैसे लिख सकते हैं? काइनेटिक एनर्जी में. इधर अपने को वेलोसिटी मिल गया, तो अगर मैंने वर्क डन, इसको जितना वर्क डन हुआ है उसको अगर मतलब पोटेंशियल है और चार्ज भी है उसके टर्म में लिख दिया, तो आई मे बी गेटिंग वर्क डन एज अ काइनेटिक एनर्जी. ओके, और ये इसको मैं थोड़ा बड़ा लिखता हूँ. यह है इसको, इसको देखो स्पीड है हा? और ये पोटेंशियल है, थोड़ा सा ध्यान में रखो. तो हाफ एम वी स्क्वायर इज इक्वल टू क्यू वी, तो आपको क्या करना है? स्पीड निकालना है. तो वी स्क्वायर विल बी टू क्यू वी अपॉन एम. तो इसका क्या आ सकता है? वी इज इक्वल टू रूट ऑफ टू क्यू वी अपॉन एम. वी दिया है, एम दिया है, एक्चुअली क्या हो जाएगा? अभी आपको ये V का ये नहीं है, M का भी नहीं है, आपको खाली उसका चार्ज देखना है. क्यों? देखो अभी उसमें भी एक ट्विस्ट है. क्या ट्विस्ट है? इधर देखो, इधर सिखा के देता हूँ आपको. देखो अगर मैंने रेशियो लेना है, इससे क्या दिखता है? V विल बी प्रोपोर्शनल टू रूट क्यू, बिकॉज टू वी एम आर कॉन्स्टेंट हियर. यहाँ पे 2V और M कांस्टेंट है, तो अगर मेरे को निकालना है ये, तो ये प्रोपोर्शनल किससे हो जाएगा? जितना चार्ज बढ़ा उतना उसका वेलोसिटी ज़्यादा, जितना चार्ज कम उतना उसका वेलोसिटी कम. ये डायरेक्टली रूट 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 से है, दैट इज इम्पोर्टेंट. तो अगर इफ दिस इज लाइक दिस, तो रेशियो निकालते हैं हम, VA upon VB will be root of ये Q है पहले का, QA upon QB. अभी अपने प्रॉब्लम में देखो, QA और QB कितना दिया है? प्लस Q प्लस 4Q, काम खत्म. इधर हम करके देखते हैं, तो अपन को दिया है कितना दिया है? प्लस Q upon प्लस 4Q. So I will get VA upon VB will be equal to root of plus q upon plus 4q. q q गया, 1 by 4 का root निकाला मैंने, तो 1 by 2 आ गया. So 1 by 2 is your answer, option number B. So option B is the answer. दूसरा problem देखते हैं. In the next problem we have discussed about पार्टिकल्स. ये तो आपका होमवर्क प्रॉब्लम है, खाली इसका मैं हिंट देने वाला हूँ आपको, आपको घर में करना है. अभी आपने किया भी होगा, अगर किया है तो मुझे आंसर सेंड करो, अगर किया है तो आंसर सेंड करो. लेट मी रीड द प्रॉब्लम.
Three particles, each having a charge of 10 microcoulomb, are placed at the corners of an equilateral triangle of side 10 cm. The electrostatic potential energy of the system is. ये मैंने लिया है प्रॉब्लम, कुछ प्रॉब्लम नहीं. तीन चार्ज है तो इक्विलेटरल ट्रायंगल के एंड्स पे उनको रखा है. यहाँ पे एक चार्ज रखा है, यहाँ पे एक चार्ज रखा है और यहाँ पे एक चार्ज रखा है. और उनका चार्ज कितना है? 10 माइक्रोकुलम ईच. 10 माइक्रोकुलम, 10 माइक्रोकुलम और 10 माइक्रोकुलम और साइड दिया है 10 सेंटीमीटर. एकदम सिंपल है, आपको खाली दिखाता हूँ, आप ही करना है उसको. और उन्होंने क्या पूछा? इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी. तो आपको मैंने फॉर्मूला दिया है, फॉर्मूला फॉर इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है? U इज इक्वल टू, अभी टोटल निकालना है तो इसको अगर मैं 1 बोलूं, इसको 2 बोलूं, इसको 3 बोलता हूं. तो देखो अभी 1/4πε0 को कॉमन रखता हूं, 1 2 1 3 and 2 3 और 1 2 2 3 and 1 3. सो q1 q2 upon r12 प्लस q2 q3 upon r23 प्लस q1 q3 upon r13. अभी इसमें अगर चार्ज आपका पॉजिटिव नेगेटिव जो कुछ है, यू हैव टू पुट दैट साइन अकॉर्डिंगली, यू हैव टू ऐड दैट एंड वॉट एवर द आंसर इज कमिंग आफ्टर दैट एडिशन दैट विल बी योर आंसर. यहाँ पे तो q1 कितना है? 10 है, q2 भी 10 है, तो हर टाइम को कितना हो जाएगा? 10 10 100 upon 10 सेंटीमीटर. 10 सेंटीमीटर विल बी 10 into 10^-2, तो ऑफकोर्स 0.1 मीटर हो जाएगा. सो 100 upon 0.1, इसको 9 into 10^-9 बोलो, 100 upon 0.1 100 upon 0.1 100 upon 0.1, मतलब वो हो जाएगा 300 upon 0.1, मतलब 3000 हो जाएगा. और 9 9 3 27, ओके. और ये 3000 है, मतलब 10^3 और 9 and 3, सो इट विल बी 10^12 समथिंग ऐसा हो जाएगा. और ये माइक्रो है ना, तो इसमें से जाएगा वो इधर में, ये माइक्रो मतलब इधर का -6 -6 जाएगा, ये -6 -12 हो जाएगा, ये इससे जाएगा और इतना आ जाएगा आपका आंसर 27. यस इट इज करेक्ट. ओके सो इन नेक्स्ट वीडियो वी विल कंटिन्यू विद द प्रॉब्लम्स, नेक्स्ट प्रॉब्लम. थैंक यू.